जे MSP ना हुई पक्की खरीद ना हुई तो सारी किसानी का यही हाल हो जू तप्पड़ रोल देंगे तप्पड़ रोल देंगे। मैं थोनू अज कह रहा यह पग का सवाल आ पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल ओए अंबानिया अडानिया के सेंटर की पैरी सरकार ने अज तेरा लुट लिया माल ओए लुट लिया माल। रावण का अहंकार टुटिया सी ना वर्षा हजारां साल पहला अज सेंटर की इस अहंकारी सरकार का भी अहंकार टुटना पंजाब दे किसानी मुद्दों के उत्ते यह भी थोनू पैरों के लोट दे नजर आएंगे। एक कानून इस वर्के लियांदे आ वीरो कि किसान दे हक खो के उहदे कानूनी अधिकार खो के उहदे कानूनी अधिकार मार के ये अंबानी ते अडानी दे हत्थां दे विच पंजाब दीआं मंडियां पंजाब दा मुनाफा 5-5 हज़ार करोड़ दा जिहड़ा साडा साल दा आउंदा सीगा ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੰਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਇਆ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਵਰਤ ਕੇ ਸੁੱਟ ਲਿਆ ਤੇ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੂੰ ਬੈਨੋਰ ਭਾਈਓ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹੈ ਤੋ ਪਹਿਚਾਨਤੇ ਨਹੀਂ ਯੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਜੈਸੇ ਹਮੇ ਜਾਣਤੇ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਤਾ ਕਿ ਅੰਬਾਨੀ ਅਡਾਨੀ ਆਪਣੇ ਅਨਾਜ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਗੋਦਾਮਾਂ ਵਿੱਚ ਅਨਾਜ ਨੂੰ 50 ਗੁਣਾ 100 ਗੁਣਾ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ 'ਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਇਹ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਰੋਟੀ ਕੱਪੜਾ ਮਕਾਨ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਹੁਣ ਰੋਟੀ ਮੁੱਢਲੀਆਂ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਊ। ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਹੰਕਾਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮੰਡੀ ਬਣਾ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਣਾ ਲਓ ਅੱਜ ਬਣਾ ਲਓ ਕੱਲ ਬਣਾ ਲਓ ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਹੋਊ? ਸਵਾਲ ਤੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਆਪਣੀ ਕਣਕ ਝੋਨੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਹੋਊ? ਕਿ SYL ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਝੋਨਾ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ SYL ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ 'ਚੋਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਗਾਇਬ ਰਹੇ ਪਰ ਹੁਣ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੜ ਸਰਗਰਮ ਹੁੰਦੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਦੁਸਹਿਰੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਰੱਜ ਕੇ ਭੜਾਸ ਕੱਢੀ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਉੱਥੇ ਜਨਮਦਿਨ ਵੀ ਮਨਾਇਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਝੁੱਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕੰਬਲ ਵੰਡੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰੱਜ ਕੇ ਭੜਾਸ ਕੱਢੀ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੇ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਕਾਰਿਆ। ਹੋਰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣੋ। ਪਰਉਪਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਆ, ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਫਸੀ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਦੇਣਾ। ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਕਿਸੇ ਭੁੱਖੇ ਨੂੰ ਰਜਾ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਰੋਂਦੇ ਨੂੰ ਹਸਾ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਉੱਜੜੇ ਨੂੰ ਵਸਾ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਦੁਸਹਿਰੇ ਦੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦਾ, ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਜੱਫੀ ਪਾ ਕੇ ਗਲ ਲੱਗ ਕੇ ਘੁੱਟ ਕੇ ਠਾਂ ਕਰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਮੁਕੱਦਸ ਦਿਨ ਹੈ। ਇਹ ਨੇਕੀ ਦੀ ਬਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ। 1 ਲੱਖ ਪੁੱਤ ਸੀ, 1.25 ਲੱਖ ਨਾਤੀ ਸੀ ਰਾਵਣ ਦਾ, ਵਿਦਵਾਨ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਹੰਕਾਰ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕੋਈ ਸਰੀਰ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ। ਔਰ ਅੱਜ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕੱਦਸ ਦਿਨ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਰਾਵਣ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਟੁੱਟਿਆ ਸੀ ਔਰ ਸੰਕਟ ਮੋਚਨ ਹਨੂੰਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਲੰਕਾ ਜਲਾਤੀ, ਲੰਕਾ ਤੇ ਖਾਕ ਹੋ ਗਈ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਲੰਕਾ ਜਲੀ ਸ੍ਰੀ ਰਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਨਾਲ, ਮਾਤਾ ਸੀਤਾ ਦੇ ਸੰਤਾਪ ਨਾਲ ਤੇ ਰਾਵਣ ਦੇ ਅਹੰਕਾਰ ਤੇ ਪਾਪ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਰਾਵਣ ਦਾ ਅਹੰਕਾਰ ਟੁੱਟਿਆ ਸੀ ਨਾ ਵਰਸ਼ਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਅੱਜ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਇਸ ਅਹੰਕਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਅਹੰਕਾਰ ਟੁੱਟਣਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ
यह भी थोनू पैरां दे विच लोट दे नजर आउणगे। ये साडे संविधान दे उत्ते हमला कर रहे ने। साडा संविधान आपसी भाईचारक सांझ दे विच बन्निया होया और अज ये साडे चुने नुमाइंदियां दी आवाज नूं दब रहे ने, साडी भाईचारक सांझ नूं दब रहे ने। हर एक प्रांत हर एक स्टेट दे अड अड मसले ने, अड अड मुद्दे ने, अड अड गल्लां ने। ये कित्थों दा इंसाफ है मोदी जी कि तुसीं पंजाब दे चुने हुए नुमाइंदियां दी आवाज दब रहे हो। जड़े सिंगल मार्केट और वन नेशन वन मार्केट दी गल करदे आ, ओ पंजाब दी आवाज नूं संविधान दे मुखालफत कर रहे हैं और पंजाब दे चुने नुमाइंदियां दी आवाज नूं दबण दा प्रयास कर रहे ने। साडा पीढ़ियां दा इंफ्रास्ट्रक्चर, साडे आड़तीए, साडा मंडियां दा इंफ्रास्ट्रक्चर बाप दादियां दा बनाया होया उहनूं तबाह करन दे उत्ते अज तुले होए ने। ते मैं अज गगन दमामा बजाउणा, मैं अज इस गल दा शंखनाद करदा कि आपां कट्ठे हो के इस सरबत दे पड़े दी लड़ाई दे विच टुटीए और टुट के पईए और एक ऐसा मिसाल कायम करिए। मेरी गल नूं अज संजीदगी नाल सुनना, किसे ताड़ी दी लोड़ नहीं, किसे नारे दी लोड़ नहीं। मैं थोनूं अज अद्धा घंटा बोलूंगा, उस तों बाद कंबल वंडणे आ और फंक्शन आपां मुका देंगे। मैं बड़े इतमान दे नाल अज गल्लां करनियां तुहाडे नाल। तुसीं अज एक गल याद रखना कि जे सरकारां जानियां जांदियां ने ते ओह गरीब दे भले लई जानियां जांदियां ने। अंबानियां ते अडानियां नूं 5-5 लख करोड़ रुपया हर साल छड्डदे आ ते ओहनूं कहिंदे आ इंसेंटिव। हर साल 5 लख करोड़ रुपया अंबानियां अडानियां नूं छड्डिया जांदा, 17 लख करोड़ रुपये देश दे बैंकां चों लुटाउंदे मोदी मोदी वर्गे नीरव मोदी हो रहे जे कई लखां करोड़ रुपया लैके भज गए। उदों कोई इन्हां नूं याद नहीं आई। वह सिर्फ 1% पूंजीपति है जिहड़ा बाहर जाके स्विस बैंकां दे विच अपना पैसा जमा कराउंदा है। उहनूं जदों पैसे छड्डदे आ 17 लख करोड़ दे बैंक लुटवाउंदे आ हिंदुस्तान दे, उहनूं कहिंदे आ इनसेंटिव। ते जदों गरीब दी सबसिडी दी गल, गरीब नूं कुछ देना होवे MSP दी गल आउंदी आ उहनूं कहिंदे आ सबसिडी। मैं कहना तकार है, चुकदे हो नजरां च जान हुंदी आ, आकरना ते मुर्दियां दी पछाण हुंदी आ और थोड़ी हैंकल। पंजाब दा किसान, पंजाब दा एक एक बंदा एक जुट हो के एक मुठ हो के एक कडूगा। अज ये 3 काले कानून जिहड़े लियांदे गए है साडी विधानसभा दे विच, इन्हां कानूनां दे खिलाफ आवाज चुकी गई है, इन्हां दा विरोध कीता गया और पंजाबीयत दा संघर्ष झंडे च डंडा ला के उहदा गगन दमामा वजाया गया। मैं वधाई दिना और डट के वधाई दिना पंजाब सरकार नूं और पंजाब दी विधानसभा नूं कि काले कानूनां दे मूंह ते चपेड़ मारी है विधानसभा ने, ठोक के ठां करदा गरजिया चपेड़ और उहदा शंखनाद पूरे हिंदुस्तान दे विच गया। अज पछा पंजाब दी किसानी ते जवानी एक जुट हो के एक मुठ हो के एक संघर्ष दे विच खड़े। वह कहदा संघर्ष है? वह साडे वजूद दा संघर्ष है, साडी एग्जिस्टेंस दा संघर्ष है, साडी होंद दा संघर्ष है। ते जड़े लोग ये कह रहे ने कि बाहरलियां ताकतां इस संघर्ष नूं चला रहियां ने, वो किसान दी पग नूं हथ पा रहियां ने, निरादर कर रहियां ने, अपमान कर रहियां ने इस सच्चे संघर्ष दा और नाकाबलियत दिखा रहियां ने, समस्या दी हल करन दा नाकाबलियत दिखा रहियां। मैं यह भी कहना चाहुंदा कि जिहड़े ये बिल पास कीते आ साडी विधानसभा ने सेंटर दे कानूनां दे खिलाफ, ये पहला कदम है, ये पहला कदम, महज एक पहला कदम। ते जे असीं होर कदम ना चुके ते ये दिखावा बन के रह जूगा, ये एक दिखावा बन के रह जूगा। क्योंकि राष्ट्रपति नूं भेजे आ, राष्ट्रपति 2 साल रख के सौ जे या 6 महीनों बाद ना कर दे, ए, कोई नहीं कह सकता। यह कित नहीं लिखा, क्योंकि राष्ट्रपति भी सेंटर की सरकार का, गवर्नर भी सेंटर की सरकार का। इस करके अपनिया कोशिशों के बावजूद यह कोई पक्का नहीं
कि पंजाब दे विच आने वाला समा कैसा होना। पर एक गल पक्की है कि पहला FCI फसल चुकती सी, हुण इन्हां कानूनां दे आण तों बाद आपां FCI नूं मजबूर नहीं कर सकदे कि ओह फसल चुकन, सरकारी खरीद करन, क्योंकि गल तां सिर्फ सरकारी खरीद दी है भी सरकारी खरीद हो कि नहीं हो। सानू केंद्र दे खिलाफ डट के लड़ना पऊ। इसलिए मैं अज ये कह रहा कि अज आप एकजुट होकर एक मुठ होकर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की गल करिए। मैं बड़े टका के गल कह रहा कि अज इन्होंने ये कानून क्यों लियाउंदे आ, क्योंकि ई नैम तो पहला ही सी सरकारी मंडिया के ई गवर्नेंस के नाल सरकारी खरीद होंगी सी, ऑनलाइन मंडिया सीगियां, ऑनलाइन मंडिया के उत्ते खरीद होंगी सी, फिर यह कानून लिया की लोड़ सी। एक कानून इस करके लिया वीरो कि किसान के हक खो के वो कानूनी अधिकार खो के वो कानूनी अधिकार मार के ये अंबानी ते अडानी के हाथों के पंजाब दियां मंडियां, पंजाब का मुनाफा 5-5 हज़ार करोड़ का जिहड़ा साडा साल का आउंदा सीगा वो इस करके हो रहा। बिजली की सबसिडी किसानों नूं मिलदी है, ये इलैक्ट्रिसिटी का बिल लिया के वो भी खत्म करनगे। मैं तुहानू अज दस रहा यह कहणगे डायरैक्ट पैसे पाओ गरीब के अकाउंट के विच, ते जिहड़ी सरकार दे कोल अज लोन लै लै के करजे लै लै के जिहड़ी सरकार बैठी है जिहदी GST भी सेंटर की सरकार दबी बैठी है, वह गरीब नूं कितना डायरैक्ट बैंक ट्रांसफर करूँ। ते जे डायरैक्ट बैंक ट्रांसफर इन्होंने करती है PDS भी मार देंगे, ये पंजाब की फसल चुकनी भी बंद कर देंगे, फूड इनफ्लेशन आऊ। ध्यान मेरी गल सुनियो, अद्धा घंटा लगना है, मैनू पता है गल्लां बड़िया गुजियां ने, आम बंदा इन्हां नूं समझदा नहीं, पर जे आम आदमी समझूगा ताही आपां इस हक दी आवाज़ नूं बुलंद कर सकांगे। मैं अज कह रहा कि महंगाई आऊ, और महंगाई आण दे नाल भुखमरी आऊ। किवें आऊ भुखमरी? का मतलब यह नहीं हुंदा भी गोदामां च अनाज नहीं हुंदे, गोदामां च अनाज हुंदे आ। इन्होंने कानून च लिख के देता कि अंबानी अडानी अपने अनाज नूं अपने गोदामों में अनाज को 50 गुना 100 गुना एक कानून च लिख के दिता है, एक कानून च लिख के दिता है, और यह लिख के दिता है कि हुण रोटी जिहड़ी रोटी कपड़ा मकान आपां कहिंदे सी, हुण रोटी मुढ़लियां सुविधावां दे विच नहीं आऊ। इस तों वड्डा हंकार मोदी सरकार का हो सकता है कि रोटी गरीब की मुढ़लियां सुविधावां दे विच नहीं, और पूंजीपति अपने गोदामों के रख के अनाज को 50 तों 100 गुना वध वेच सकता है। भुखमरी इस करके नहीं आती कि अनाज खत्म हो गया, अनाज हुंदा है गोदामों के अनाज हुंदा है, लेकिन गरीब की खरीद तो गरीब की ताकत तो वह अनाज परे हुंदा है, गरीब उन्हों खरीद नहीं सकता। इस करके मैं कहना कि सच्चे हल वल वधिए। अकाली दल कुछ होर लोग ये कहते ने कि सारे पंजाब नूं मंडी बना दो, मैं क्या बना लो, अज बना लो, कल बना लो, लेकिन की सरकारी खरीद हो? सवाल तो यह है कि की अपनी कणक झोने की सरकारी खरीद हो? यह सब तो वड्डा सवाल है। तो जे सरकारी खरीद नहीं हो तो MSP कितों आऊ? अज पंजाब तो सस्ती कणक, ध्यान नाल सुनना 15-20 मिनट होर बोलूं, अज पंजाब तो सस्ती कणक होर राज वेचन लग गए, फिर पूंजीपति इत्थों क्यों लोग? कोई ये साडा PDS सिस्टम मुकाउण दे उत्ते तुले होए ने। करोना करके अज सरकार दे गोदामों दे विच अनाज है नहीं, इस करके इस साल चुक लैणगे, हो सकदा अगले साल चुक लैण, फिर उदू बाद की हो, फिर उदू बाद आपां की करांगे? ये पिट दिखाउणगे, ये मुकरणगे। अज FCI वल्लों मंडी दे विच सरकारी खरीद हो रही है, पर मैनू नहीं लगता कि साल दो साल बाद ये खरीद नूं वह जारी रखणगे, डायरैक्ट बैंक ट्रांसफर लेके आउणगे। घट तो घट साडे कोल इस मसले नूं हल करन लई 1 साल है, ते वध तो वध ये सेंटर की सरकार दे अगले इलैक्शन तक 3 साल ने। 23 फसलां ने, ध्यान नाल सुनो, 23 फसलां ने जिन्हां ते सरकारी खरीद सिर्फ 2 ते हुंदी है। मक्की की MSP जिहड़ी अशोर्ड इनकम है, मक्की की MSP 1850 है, चुक्की किन्ने ते है? 800 ते। चुक्की किन्ने ते है? 600 ते। आ किसान बैठे ने 600 ते चुक्की है। ते मैं अपने पिंड गया सी मां नाले, उत्थे मेरे को जट आए, वह कहिंदे सिद्धू साहब
गन्ना वेचन जाने हैं ना ते डेट है ते ना ही रेट है, ना डेट है ते ना ही रेट है, ना ते डेट दे उते सानू पैसे देंदे है ते ना ही जिन्ने साडे पैसे होंदे है उदा रेट मिलता है। ये किड्डी वड्डी गल है, जे MSP ना हुई पक्की खरीद ना हुई ते सारी किसानी दा यही हाल होजू, तप्पड़ रोल देंगे, तप्पड़ रोल देंगे। मैं थोनू अज कह रहा ये पग दा सवाल है, पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल ओए, अंबानिया अडानिया दे सेंटर दी पैरी सरकार ने आज तेरा लुट लिया माल होए, लुट लिया माल। ये पग संभालन दी गल है, मैं आज थोनू कह रहा कि केंद्र ने पहला सानू वरत्या गरीब 80% गरीब नूं अनाज पहुंचाउण दे लई केंद्र ने सानू वरत्या ते अज सानू वरत के सुट रहे ने, एहसान फरामोश हो गए। एहसान फरामोश बंदे दा बोझ धरती चुकदी नहीं। गुरु साहब भी कहंदे आ कि जा वड्डे तों वड्डा गुनाह करके मेरी शरण चाह, मैं तैनूं माफी दऊं, पर एहसान फरामोश बंदे नहीं, क्योंकि एहसान फरामोश बंदे दा बोझ ये धरती चुकदी नहीं। अज पंजाब दा 86% किसान करजाई है, उहदी लगातार घट रही आमदन, वध रही लागत ते लगातार घट रही उपज जिहड़ी है उहने उहनूं करजाई बणाता। इसलिए मैं कहना कि अज दा किसानी दा संघर्ष इकल्ली मौजूदा MSP दा नहीं है, ये कल्लियां मंडियां बचाउण दा नहीं है। जे हुंदा ते फिर 25 सालां तों किसान खुदकुशियां क्यों कर रहा, मैनूं कोई समझा दे, फिर 25 सालां तों हजारों किसान खुदकुशियां क्यों कर रहा। भारत नूं अन्न देण वास्ते पंजाब विच ग्रीन रेवोल्यूशन आई, कि सानूं ग्रीन रेवोल्यूशन दी लोड़ सी नहीं, ए असीं 80 करोड़ गरीब बंदे दा पेट भरन वास्ते अन्न उपजाया ते किस तरह, सानूं उहदी कोई लोड़ नहीं सी। किसानी नूं इन्हां ने उस हाशिए दे उत्ते लिआंदा, खेती नूं बस वरत के सुट्टण दे लई सेंटर दी सरकार ने फर्टिलाइजर ते फर्टिलाइजर पा, पेस्टिसाइड ते पेस्टिसाइड पा, डूंगे तो डूंगा ट्यूबवैल ला, कर्जे लै के डूंगे तो डूंगा ट्यूबवैल ला, ते केंद्र दे 80 करोड़ गरीब बंदियां दा ढिड भर। ए साडे वास्ते संदेशा सी, अज पूंजीपति पंजाब दी किसानी नूं पंजाब दे खेतां नूं धन दौलत दे रूप च देख रहे हैं, भी असीं आवांगे इकट्ठे होके दो दो एकड़ वाले किसान नूं अड रेट देंगे, 10 एकड़ वाले नूं अड, जिवें गोरियां ने वंड वंड मारिया सी ओदा मारनगे सानू, ये ओदा पंजाब जा। इस करके मैं तुहानू कहना कि हर पंजाबी इन्ना काबिल है कि जाके कनेडा वसा गया, हर पंजाबी इन्ना काबिल है कि टिब्बियां नूं नीवा करके उत्थे खेती करा गया, USA वसा गया। हर थां दे उत्ते असीं मोड़ली कतार दे विच खड़े हुंदे आ ते असीं सेंटर दे कनेडियां ते क्यों चढ़ीए भाई, असीं विसाखियां दे उत्ते क्यों तुरीए। मैं थोनू अज गैरतमंद पंजाबियों नूं कहना कि पंजाब नूं फूड बॉल ऑफ इंडिया मानदे सी, ध्यान नाल सुनना, फूड बॉल ऑफ इंडिया, ग्रैंडरी ऑफ इंडिया, अन्नदाता असीं भरदे सी ढिड सारे हिंदुस्तान दा, ते अज गरीब दी मजबूरी वाले PDS तों मिले अनाज तों अलावा कि इंडिया दे फूड बॉल विच कोई भी सब्जी, कोई भी दाल, कोई भी तेल, कोई भी फ्रूट, कोई होर फसल पंजाब तों आउंदी है। तां मैं सवाल करदा सारी दुनिया नूं, सारे पंजाब नूं, कि पंजाब दे फूड बॉल दे अंदर पंजाब तों ये गरीबां नूं ढिड भरन वाली झोने तों अलावा कोई फसल होर आउंदी है। पंजाब ते खुद मंगवाउंदा है, पंजाब ते खुद मंगवाउंदा है, फिर अज दे दिन पंजाब दा फूड बॉल दे विच नाम किवें होया। पंजाब दे जीरी कोने दे फसल सालां तों FCI चुकदी है, देश दे विच PDS राहीं सस्ता अन्न पहुंचाउण वास्ते, फिर पिछले साल मध्य प्रदेश ने केंद्र नूं पंजाब तों ज्यादा अन्न मुहैया कराया, इस दा मतलब आपां नूं ते वरत के सुट लिया। ते गाणा गाउंदे आ हुण मेरे वर्गे गाणा गाउंदे आ, जदों देखदे आ ना इहनूं तुरे जांदे नूं बहनोर भाईओ उहनूं, ते गाना गाउंदे आ मतलब निकल गया है तो पहचानते नहीं, यूं जा रहे हैं जैसे हमें जानते नहीं। हुण पिठ दिखाउंदे आ, हुण वरत के सुटता, ध्यान नाल सुनो ए सिद्धू दीआं गल्लां, ए बचपन तों लै के अज तक किसानी किते दे विच रिहा। एक किलो झोना जे पंजाब लाउंदा 5,377 लीटर पानी लगदा, 5,000
377 लीटर पानी एक किलो झोने के उत्ते। तुसी इस गल का गौर करो कि अज पंजाब जो चौल खांदा ही नहीं 1400 करोड़ क्यूबिक मीटर पानी धरती विचों एक्सट्रा कढ रहा है। सस्टेनेबल लिमिट तो एक्सट्रा भरपाई होने की लिमिट तो एक्सट्रा एक क्यूबिक मीटर के 1000 लीटर पानी होंदा ते आपां केंद्र सरकार की नीति अनुसार कर रहे हैं। जीरी लाने के होर भी तरीके ने पर आपां उस वल नहीं जाते। 14 बिलियन क्यूबिक लीटर पानी कढ रहे हैं और मैं तुहानूं अज ये टका के कह रहा कि एस वाई एल दियां गल्लां होंदियां कहने हो कि एस वाई एल दे विच साडा बड़ा नुकसान हो गया। मैं तुहानूं कहना कि अज पंजाब झोना नहीं बाहर भेज रहा, अज पंजाब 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 का पानी एक्सपोर्ट कर रहा, पानी एक्सपोर्ट कर रहा और एस वाई एल के नुकसान होने तो कितने ज्यादा पानी एक्सपोर्ट कर रहा है कितने। इस करके गल्लां दे उत्ते गौर करिए, आने वाली पीढ़ी जिहड़ी साडा सरमाया असी उहदे वास्ते की बीज रहे हां। बाबा नानक मेरा चानण मुनारा मेरा रहबर मेरी रूह की असी उहदियां गल्लां भुल गए हां। पवन गुरु पाणी पिता माता धरत महत असी उस तों बहुत दूर निकल गए हां, गुरु नानक दी राह उस तों भटक गए हां। गल दशकों तो पंजाबी दी पंजाब दी डुब रही किसानी दी है बल्कि उसनू प्रगति ते सुनहरे राह ते पाउण दी है, कल बाहर जा रही जवानी नू वापस मोड़न दी है ते उहनू इह कहण दी है भी किसानी अपना 70% किता साडा इह बाबे नानक दी पछाण दित्ती साडी इह किसानी है, आओ वापस छड छड जाई जांदे हो आईलैट कर करके। इस लई अज पंजाब दी गुज्जी समस्या दा हल देना कल्ला इहना काले कानूना ही नहीं उन्हां नू बचाया बल्कि पंजाब दे किसान नू तरक्की दी राह दे उत्ते पाउणा। और मैं अगले 10 मिंटां च अपनी गल खत्म करूंगा पर हुण सब तो अहम समस्या दा हल देण जा रहा मैं। आपां कर सकदे हां पंजाब दी किसानी दा असला हल, जिहड़ा असल हल है सानू पंजाब दे विचों ही कढणा पवेगा। केंद्र वल देख देख के हथ च ठूठा लै लै के मंग मंग के देखे कहे पंजाबी नू मंगदे ते फिर असीं इहनां वल क्यों देखदे हां। केंद्र वाल देख देख के यह कोई हल नहीं होना। मुड़ सवाल साढ़े उत्ते ही आता है कि असी की करांगे, वट शैल वी डू, यह सब तो बड़ा सवाल है। मैनू पूरा यकीन है कि अज की केंद्र सरकार ने स्टेट की ताकत हथिया ली है ते स्टेट सरकार किसान जथेबंदियों के नाल पंजाब के हर किसान के नाल खड़ के अपनी ताकत वापस ले सकती है। मैं छाती ठोक के हिक ठोक के कहना पर एक इकली सरकारी पॉलिसी दे हल नहीं, साडी भागीदारी दे हल ने, साडी इकजुटता दे हल ने, बंद मुट्ठी लख दी ते खुली कख दी। गुरु नानक साहब ने कहा है और गुरु नानक साहब का हर वाक साडे लई सच और हक है। इस करके आपां अख बंद करके नीवे हो के सिखां दा मन नीवा मत उची चुक के ਇਹ ਕਾਜ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੀਏ, ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੇ ਕਾਜ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੀਏ ਔਰ ਇਹ ਸਮਝੀਏ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਣਾ ਭਲਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਹ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੇ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੇਹ ਸ਼ਿਵਾਵਰ ਮੋਹੇ ਹੈ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮਨ ਤੇ ਕਬੂ ਨਦਰ, ਨਾ ਕਰੂੰ ਮਰੀ ਸੁਣਾ ਜਬ ਜਾ ਹੀ ਲੜੂੰ ਨਿਸ਼ਚੇ ਕਰ ਆਪਣੀ ਜੀਤ ਕਰੂੰ। ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਪਬਲਿਕ ਟਾਈਮਸ। ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਸਾਡਾ YouTube ਚੈਨਲ ਪਬਲਿਕ ਟਾਈਮਸ ਅਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲੋ।